गाइस, जिस टाइप से आपकी लाइफ में 4 टाइप्स के लव होते हैं, जो कि है आपके माँ बाप का प्यार, आपके भाई बहनों का प्यार, आपके रिलेटिव्स का प्यार एंड आपकी गर्लफ्रेंड या वाइफ का प्यार। तो यार इसी टाइप से फिजिक्स में भी 4 फंडामेंटल फोर्सेस होती हैं, जिन्हें हम इस नाम से जानते हैं: इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, वीक न्यूक्लियर फोर्स, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स एंड लास्ट इन वन ग्रेविटेशनल फोर्स। तो यार आने वाली अगली वीडियोज़ में इनके बारे में थोड़ा थोड़ा इंट्रोडक्शन होगा। तब तक के लिए लाइक कर देना और कमेंट कर देना और बताना वीडियो कैसा लगा आपको। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।